हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। मैं हूं प्रदीप यादव, आरती मोबाइल एक्सेसरीज का ऑनर। और इस वक्त मैं अभी आपको दिखाने वाला हूं, हमारे पास नया मॉडल आया हुआ है ओप्पो K13 5G। K13 दोनों तो सेम ही होता है ना यार, क्या किया जाए, कुछ कर भी नहीं सकते हैं, मिस्टेक तो होती रहती है वीडियो बनाते समय। इसके लिए मैं आपको ओप्पो K13 का अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ। ठीक है, तो आइए चलिए देखते हैं कि फ़ोन फीचर्स प्लस फ़ोन प्लस मॉडल प्लस कैमरा प्लस बैटरी एमएच क्या क्या दिया हुआ है और कैसे दिया हुआ है।